Hello friends, now we are on chapter number 6 of mass communication and the name of the chapter is the news. So, sabse pehle hum janenge what is the news, the very first topic of the chapter, what is the news? So, yahan baat karenge, news is a report of the current events. News is the report of the current events. Ab aage chalte hain. So, is the information, news ka second definition, it is the information about something recently happening. It is the information about things not known earlier. It is the information about something which will happen soon. It is the information about something which has happened in past 24 hours. So I'm repeating. So what is the news? News is a report of current events. Second, news is the information about something. Char cheeje hain. News is the information about something. Pehla, something recently happening. News is information about something not known earlier. News is information about something which will happen soon. News is the information about something which has happened in past 24 hours. So, ye tha aapka news ka definition, the very first topic of our chapter number 6. Ab second topic of this chapter says difference between information and the news. Difference between information and the news. Yahan maine aapko explain kiya. Presently, you are in NIOS 12th with a subject of mass communication, but NIOS ek board hai. Is aapko malum pada? Recently, in 2020 or in 2019, jab aap 10th mein the, aapko NOS ke baare mein nahi malum tha. आप 11th में थे, आपने NOS में, आपके NOS के बोर्ड के बारे में आपको नहीं मालूम था, आपको ये नहीं मालूम था, मास कम्युनिकेशन इज अ बेसिक सब्जेक्ट, एक सब्जेक्ट भी है, आपको ये भी नहीं मालूम था जब आप 10th में थे. तो दिस वाज बट था, इट वाज एग्जिस्टिंग. NIOS 1947 से है, ये बोर्ड 1947 से, उसमें ये सब्जेक्ट बहुत सालों से है, आपको मालूम नहीं था. दिस इज इंफॉर्मेशन. या हम बोलेंगे आपको इंफॉर्मेशन नहीं थी, हमें इंफॉर्मेशन नहीं मिली. सो दिस वाज इंफॉर्मेशन, दिस इज नॉट न्यूज. न्यूज तब होगी, न्यूज का मतलब है व्हिच इज समथिंग न्यू. न्यूज मींस व्हिच इज समथिंग न्यू, तो है वो न्यूज. हाँ, अगर NIOS के बारे में हम ये बात करें, NIOS ने 12th में एक नया सब्जेक्ट ऐड कर दिया, सोशल वर्क्स, नाउ इट्स अ न्यूज. अब ये न्यूज बन सकती है, फाइन. NIOS बोर्ड ने 12th के अंदर पासिंग परसेंटेज तो 33 था, 35 कर दिया, नाउ इट्स अ न्यूज बिकॉज नाउ इट इज समथिंग न्यू. सो दिस इज अ बेसिक डिफरेंस बिटवीन इंफॉर्मेशन एंड द न्यूज. नाउ द थर्ड टॉपिक सेज what make the news. Third topic is what make the news. इस topic के अंदर what makes the news, तो आप लिखोगे 5W and 1H make a news. 5W and 1H makes the news. What makes the news? 5W and 1H makes the news. Now what are those 5W? पहला W when, दूसरा W where, तीसरा W what, fourth W what and fifth W is who. तो पहला W when, second W where, third W what, fourth W why and the fifth W who. And 1H, 1H means how. तो पहला W हमने क्या लिखा, when it happened. Second was where the accident happened. Third is what. Fifth is why it happened. And fifth is how, who did it. And next I told you is H,
how it happened. So for any information to become a news, it need to have. क्या चाहिए उस information को? अगर news बनाना है, तो पहले तो it should be new. वो नहीं होनी चाहिए. News का मतलब ये is, it is something which is new. अब और क्या चाहिए? उसमें क्या डालो? 5 W और एक H. 5 W डालो, एक H डालो. चीज न्यू होनी चाहिए. अब बनेगी इंफॉर्मेशन न्यूज. अब हम आगे बढ़ते हैं. वैल्यूज आएगा कॉन्सेप्ट. न्यूज वैल्यूज. न्यूज तो हम बहुत चैनल्स में देखते हैं आज के टाइम पे. तो ना जाने न्यूज के कितने चैनल्स हैं. अब टीवी ऑन करते लाइन से धड़ाधड़ चैनल्स आते हैं. और आज के टाइम पे दुर्भाग्य से सारे टीवी स्क्रीन्स का एक ही फॉर्मेट है. न्यूज सुनाने का भी एक फॉर्मेट है. बीच में एंकर, बाजू में चार लोग. दे आर है गेटिंग इन टू हॉट आर्ग्यूमेंट्स. कभी एंकर इतना चला रहे कि बाहर आ जाएगा. कभी दीज पीपल आर फाइटिंग ऑल टुगेदर इन वेरी हॉट डिबेट्स एंड हॉट आर्ग्यूमेंट्स. ये आज के न्यूज चैनल्स का फॉर्मेट. बट अब बात करें न्यूज के लिए अच्छा कॉन्सेप्ट क्या होना चाहिए. तो आपकी टेक्स्ट बुक बोलेगी पहले तो टाइमलेसनेस. टाइमलेसनेस. टाइमलेसनेस का मतलब होता है इट शुड हैव, इट शुड डिलीवर अस थिंग्स टाइमली. It should deliver us thing timely. That is, जो information देनी है timely दो. किस्सा हो चुका था एक महीने पहले, आप बता रहे हो एक महीने बाद. So in that case, कितना gap आ गया. तो काय का न्यू, काय का news? News वो जो एकदम, तभी वो line आता है breaking news. अभी आधे घंटे पहले हुआ हमने आपको बताया. अभी 5 मिनट पहले दिल्ली में कुछ दुर्घटना घटी और हमने आपको inform किया. उसमें टाइम गैप कम होना चाहिए. नेक्स्ट इज इम्पैक्ट. न्यूज वो न्यूज न्यूज है जिसमें इम्पैक्ट हो. क्या इम्पैक्ट? अरे हम सुने, सुन के दिल को चोट लगे, रोना आए, कुछ सुनने का मजा आए. पॉजिटिव न्यूज हो तो सुनने का मजा आए. दुर्भाग्य की न्यूज है तो वी शुड बी सैड एनफ. वी शुड प्रे फॉर दोस पीपल. एटलीस्ट इम्पैक्ट हो. तो जो चीज इम्पैक्ट करे वो तो न्यूज है. जो इम्पैक्ट ना करे वो न्यूज नहीं है. तो न्यूज में इम्पैक्ट का होना जरूरी है. इट कुड बी अ सैड इम्पैक्ट, इट कुड बी अ प्राउड इम्पैक्ट, इट कुड बी अ डिवाइन इम्पैक्ट. इम्पैक्ट नहीं तो न्यूज भी नहीं. आगे हम चलते हैं प्रॉक्सिमिटी. प्रॉक्सिमिटी हर केस के लिए अलग अलग है. यहां प्रॉक्सिमिटी की बात करेंगे. जैसे ये आपको एग्जांपल टेक्स्ट बुक में देगा. एक प्लेन अमेरिका में क्रैश हुआ. न्यूज आती है, हम सुनते हैं, सुनते हैं, जाते खलते फिरते सुन लेते हैं और उसकी चर्चा फिर हम दोबारा नहीं करते. बट वही प्लेन भगवान ना करे इंडिया में क्रैश हो. भगवान वहां पे भी ना करे कभी क्रैश हो, बट अगर इंडिया में क्रैश हो देन वी फील सैड अबाउट इट. उसके बारे में 2 से 4 दिन बात करेंगे. न्यूज भी चैनल्स भी उसके बारे में कितनी इंफॉर्मेशन देंगे. सो दिस इज प्रॉक्सिमिटी. सो ये प्रॉक्सिमिटी है. नेक्स्ट कम्स अप कॉन्ट्रोवर्सी. न्यूज ऐसी न्यूज हो जिसपे कॉन्ट्रोवर्सी हो. कॉन्ट्रोवर्सी का होना, दिस आर ऑल द साइंस ऑफ अ गुड न्यूज. इट्स नॉट अ गुड न्यूज इज दैट अगर आप जर्नलिस्ट बन जाते, यू गेट इन टू जर्नलिज्म, यू ओपन अप अ मीडिया सेंटर, यू आर ट्रांसफॉर्मिंग द न्यूज, यू हैव योर ओन न्यूज चैनल. तो न्यूज किस तरह से हो? तो पहला बोला टाइमली. भैया देना, जो दुर्घटना घटी या कोई घटना घटी तो तुरंत बताओ. टाइमलेस होना चाहिए. फिर हमने बोला उसका इम्पैक्ट होना चाहिए. थर्ड हमने बोला प्रॉक्सिमिटी होना चाहिए. फोर्थ हम बोल रहे हैं कॉन्ट्रोवर्सी. कॉन्ट्रोवर्सी इज अ वेरी इंपॉर्टेंट कॉम्पोनेंट ऑफ अ न्यूज. कॉन्ट्रोवर्सी का मतलब विच शुड लीड टू आर्ग्यूमेंट्स. जहां पे आर्ग्यूमेंट्स होने चाहिए, जहां पे चार्जेस होने चाहिए, जहां पे काउंटर चार्जेस होने चाहिए, तो वो न्यूज बनती है. वो भी न्यूज बन जाती है. क्या? जहां पे आर्ग्यूमेंट्स हो गए न्यूज बन गए. जहां पे चार्जेस लग गए न्यूज बन गई. जहां पे काउंटर चार्जेस लगे न्यूज बन गए. लाइक इफ यू आर सेइंग राइट नाउ, भैया चाइना वाले इंडिया में दाखिल हो गए थे इन द मंथ ऑफ मार्च. मार्च में दाखिल हुए बट नो न्यूज चैनल वाज डिस्क्लोजिंग इट. मालूम पड़ा अभी जून 8-10 दिन पहले. जून में मालूम पड़ रहा है 8-10 दिन पहले कि इतना इतना चाइना हमारे इतने अंदर आ चुका है. नाउ इट्स न्यूज. अब हम आर्ग्यूमेंट्स हैं, यहाँ पे चार्जेस हैं, यहाँ पे काउंटर चार्जेस हैं. जैसे ही सिमिलरली इट अप्लाइज टू कोरोना. कोरोना जनवरी में एंटर हुआ. हमें लॉकडाउन मार्च में हुआ. जनवरी तक फॉरेन फ्लाइट्स आ रही थी. तो दो ग्रुप्स चार्जेस लगा रहे हैं कि सरकार ने
सरकार ने जनवरी में जब कोरोना के बारे में मालूम पड़ गया तो क्यों इंटरनेशनल फ्लाइट्स को बैन नहीं किया? सरकार अपना बोल रही है, सरकार के पास भी गुड रीजंस है, हमारे पास भी रीजंस है, तो नाउ इट्स अ आर्गुमेंट दैट इज गोइंग ऑन। ये आर्गुमेंट भी न्यूज बन जाएगी बिकॉज यहाँ पे चार्जेस लगाए जा रहे हैं। कांग्रेस बीजेपी पे चार्ज लगा रही है, बीजेपी कांग्रेस पे चार्ज लगा रही है, इट्स अ न्यूज कॉन्ट्रोवर्सी। नेक्स्ट कम प्रोमिनेंस। प्रोमिनेंस का मतलब होता है प्रोमिनेंट। न्यूज तब बनती है जब उसमें प्रोमिनेंस होता है। इतने सदियों से हिंदुस्तान में दुर्भाग्य से बहुत सारे किसान हर साल आत्महत्या कर लेते हैं, दे कमिट सुसाइड। कभी क्रॉप फेलियर होता है, कभी कर्जे के अंदर आ जाते हैं। इवन द वेरी सैड न्यूज, सरदार उधम सिंह, उधम सिंह वो था जिसने जनरल डायर को जाके ब्रिटेन में मारा बिकॉज ऑफ जलियांवाला बाग ट्रेजिडी। उसी का लड़का, ही इज अ फार्मर एंड ही कमिटेड सुसाइड बिकॉज कर्जे में आ गया। इट वॉज नॉट ए न्यूज। बट अभी सुशांत सिंह राजपूत ने सुसाइड किया तो इट्स अ न्यूज। व्हाई इट्स अ न्यूज? प्रोमिनेंस बिकॉज ही इज अ प्रोमिनेंट पर्सन। तो जब कभी प्रोमिनेंट पर्सन इन्वॉल्व हो जाता है तो न्यूज बन जाती है। और जब सदियों से कितने लोग सुसाइड कर लेते हैं, 12th के और 10th के रिजल्ट आने के बाद हिंदुस्तान में कितने बच्चे सुसाइड कर लेते हैं, वो तो रिपोर्ट भी नहीं होते। क्यों? बिकॉज वो प्रोमिनेंट पर्सन नहीं है। नेक्स्ट कम्स करेंसी। करेंसी का मतलब नोट नहीं, कॉइन नहीं, करेंसी का मतलब यहाँ पे करंट इवेंट से है। करंट इवेंट न्यूज वो बताओ, वी शुड बी करेंट। नेक्स्ट फिर आता है आपके पास ऑडिटी। ऑडिटी का मतलब है न्यूज वो विच इज समथिंग एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी, जिसमें कुछ एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी बात हो, जिसमें कुछ अलग सी बात हो, वो न्यूज है। आम तौर पे जीवन चल रहा है, वो कहाँ न्यूज है। नेक्स्ट आता है इमोशंस। न्यूज में जरूरी नहीं आप ये बताओ दुर्घटना घटी, वहां ये हुआ, वहां भूकंप आया, जो 2020 में हम सुबह, जब से 2020 की शुरुआत हुई है, वी आर जस्ट लिसनिंग सैड न्यूज एंड ओनली सैड न्यूज। तो ये एक अलग कॉन्सेप्ट, बट इसके साथ वो चीज भी न्यूज बन जाती है जिसमें इमोशन जुड़ जाते हैं। कैसे इमोशन? तो बहुत बार आता है कि एक केले के ठेले वाले के लड़के ने इस बार बोर्ड में 99% परसेंटाइल लाया। इट्स अ न्यूज। इमोशन से एक केले का बेचने वाला लड़का, कैसे गरीबी में पला बच्चा, वो 99% लाया, वो IIT में सिलेक्ट हो गया। नाउ इट बिकम्स अ न्यूज बिकॉज इमोशंस हैं। ऐसे इस बार आपने कितनी वीडियोस देखी, कितने कुछ न्यूज चैनल्स में आ रहा था, जितने प्रवासी मजदूर गुजरात से बिहार की तरफ जा रहे थे, 1200 किलोमीटर पैदल चल के जा रहे हैं। इमोशंस, इट कुड हिट आर इमोशंस, इट बिकम्स अ न्यूज, जबकि वो न्यूज क्या हो रहा है। नेक्स्ट कम्स अप एजुकेशन वैल्यूज। न्यूज का एजुकेशनल वैल्यू भी होता है, न्यूज से बहुत कुछ सीखने को भी मिलता है। न्यूज ही हमको बताता है कि विमेन पे अत्याचार हो तो ये टोल फ्री नंबर है 1024, घुमाइए पुलिस आ जाएगी। अगर किसी बच्चे पे अत्याचार हो तो ये नंबर घुमाइए, पुलिस तुरंत पहुंच जाएगी। ये विमेन हेल्पलाइन नंबर है, ये कंज्यूमर हेल्पलाइन नंबर है। इसकी जानकारी कहाँ से मिली? वो भी हमको न्यूज से मिली। जागो ग्राहक, जागो के एड आते हैं, ये मत कीजिए, इन पब्लिक इंटरेस्ट। इट्स अ न्यूज। सो इट ऑल कम्स एज अ एजुकेशनल वैल्यूज। अब आगे हम बात करेंगे न्यूज फिर कैसी होनी चाहिए। तो हम बोलेंगे न्यूज चैनल वो अच्छा, न्यूज एंकर वो अच्छा, वो मीडिया हाउस अच्छा जो ये न्यूज दे। तो वो न्यूज अच्छी, वो न्यूज पेपर अच्छा, जिस पेपर में, जिस न्यूज चैनल से आपको ये तीन चीजें मिले। एक क्रेडिबिलिटी। क्रेडिबिलिटी का मतलब उस न्यूज पे हम यकीन कर सकें, उसमें कुछ मिलावट ना हो। नेक्स्ट ऑब्जेक्टिविटी। द न्यूज दैट इज गिवन टू यू शुड हैव अ पर्टिकुलर क्लियर ऑब्जेक्टिव। एंड थर्ड इज फेयरनेस। उस न्यूज में सच्चाई और सच्चाई के अलावा कुछ भी नहीं होना चाहिए, इट शुड बी फेयर इनफ। एंड नेक्स्ट कम्स अप एंड द लास्ट टॉपिक ऑफ द चैप्टर इज न्यूज एज अ टूल, पॉजिटिव एंड नेगेटिव। डेफिनेटली न्यूज में, जैसे हम 2020 से फिलहाल कुछ नेगेटिव चीजें ही सुन रहे हैं, तो न्यूज आपको नेगेटिव चीजें भी बताती है, न्यूज आपको पॉजिटिव चीजें भी बताती है। न्यूज रेप भी रिपोर्ट करती है, न्यूज रॉयल्स भी रिपोर्ट करती है, न्यूज क्लैशेस भी रिपोर्ट करती है। बट वहीं पे न्यूज ये भी रिपोर्ट करती है, इतने कोरोना के वक्त में
जहाँ इतने लोग मर रहे हैं, वहाँ ऐसी संस्थाएं हैं, ऐसी एनजीओज हैं, ऐसे कुछ लोग हैं जो कितने लोगों की मदद कर रहे हैं, अपना घर बार बेच के पैसा इकट्ठा करके लोगों की मदद कर रहे हैं. दिस इज अगेन अ वेरी पॉजिटिव फ्रेंड टू द न्यूज. सो दिस वॉज ऑल विथ चैप्टर नंबर 6 ऑफ अ मास कम्युनिकेशन ट्रिक. थैंक यू.